નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યા શાળામાં હિન્દી વિષયની જે પ્રશ્ન બેંક એટલે કે એકમ કસોટી તારીખ એકવીસ નવ બે હજાર ચોવીસ ના રોજ આપણી ચેનલ ઉપર મુકાઈ જશે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો તેમનો તમે જરૂરથી અભ્યાસ કરી લેજો અને ધોરણ સાતના હિન્દી વિષયની એકમ કસોટીના મોડલ પેપરનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયોની અંદર જોઈશું શરૂઆત કરીએ ક્વેશ્ચન નંબર વન निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न के उत्तर के लिए दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनिए जमुना गुण पाँच नंबर एक पाटन कहाँ है जवाब से ए उत्तर गुजरात में नंबर बे बंजारा सामान ढोने के लिए खल उपयोग करता है सी ऊंटों का नंबर तीन कोयल की खलचगिया निराली होती है डी कुक नंबर चार मकान मालिक कितने महीने का किराया लेने आया था बी चार

कोष्टक में से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए जमुना गुण पांच नंबर एक मैदानों में वन बागों में जब खाली जगह लहराती है हरियाली नंबर हे जग के खाली जगह प्रभु तब याद तुम्हारी आती है सृजन नंबर तरण अपने कुत्ते को सेठ के यहाँ खाल जगह रखने में बंजारे को बहुत दुख हुआ गिरवी नंबर चार पंथ है निराले सबकी खाल तो एक है मंजिल नंबर पाँच कई लोग खाल की बातें करते हैं इन्हें अपनाते नहीं आदर्श क्वेश्चन नंबर थ्री चित्र का अवलोकन करके प्रश्न के उत्तर दीजिए एक टायर के अलावा फटने वाली के नाम तो के टायर के अलावा गुब्बारा फुटबॉल बास्केटबॉल तकिया बॉकर आदि नंबर टू रिक्शे वाला बाइक से क्यों टकराया तो बाइक वाला गलत ढंग से रास्ता बदल रहा था इसीलिए रिक्शे वाला बाइक से टकराया नंबर तीन टायर फटने पर किन किन पर प्रभाव नहीं पड़ा टायर फटने पर रिक्शा और कारों पर प्रभाव नहीं पड़ा नंबर चार मोची क्योर रास्ते पर आ गया टायर फटने की आवाज से डर कर मोची रास्ते पर आ गया प्रश्न नंबर छह निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखे जिम्ना गुण पांच नंबर है सुबह खुशबू की लहरें क्या करती है सुबह खुशबू की लहरें फूलों से बाहर आकर दौड़ लगाती है नंबर बे बंजारे क्या करते थे बंजारे व्यापार के लिए माल सामान लाने लाने ले जाने का काम करते थे नंबर कुत्ते के गले में बंधी हुई चिट्ठी लाखा ने कब देखी कि लाखा ने कुत्ते के गले में बंधी हुई चिट्ठी कुत्ते के बेहोश होकर गिर पड़ने पर देखी नंबर चार जग में सम्मान कब मिलता है जब कथनी करनी समान होती है तब जग में सम्मान मिलता है नंबर पाँच अलग अलग फूलों की माला किसका प्रतीक है अलग अलग फूलों की माला विविधता में एकता की प्रतीक है प्रश्न नंबर पाँच निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो दो दीजिए किन्हीं भी तीन नंबर एक सेठ ने चिट्ठी में क्या लिखा था सेठ ने लाखा के कुत्ते के गले में बंधी चिट्ठी में लिखा था कि तुम्हारे कुत्ते ने मुझे शुद्ध समेत रुपये लौटा दिए हैं मेरी दुकान के से चोरी किए गए माल सामान को उसने वापस दिला है इसीलिए मैं खुश होकर इसे मुक्त करता हूँ नंबर बी फूल लगाने वाले कथनी और करनी में क्या अंतर था तो नंबर त्र दुकानदार की कथनी और करनी की पोल कैसे खुल गई तो जवाब तेलो जो तेई सको नंबर चार हमारे देश में विविधता में एकता कैसे है તો તેમનો જવાબ પણ અહીં તમને આપેલો છે જે તમે જોઈ શકો છો તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિષયની એકમ કસોટીના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે